हेलो दोस्तों, आज हम ऐसी दवाई बनाने जा रहे हैं जिसको बनाने के बाद आपको कभी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, आपको बच्चों को लेकर कभी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये कफ, सर्दी, खांसी पर बहुत ज़्यादा असरदार है। इसके लिए हमें सिर्फ आधी कटोरी गुड़ लगेगा, आधी कटोरी गुड़, और उसमें 2 बड़े इलायची, काली इलायची, 20 काली मिर्च और 1 अदरक का टुकड़ा। इसका हम पाउडर बना लेंगे। 15 से 20 काली मिर्च का हम पाउडर बना लेंगे और इलायची की छिलके उतार कर उसका भी हम अच्छे से पाउडर बना लेंगे। देखिए इस तरह। हमने जितनी क्वांटिटी ली है चीज़ों की उतनी ही ले, ज़्यादा ना लें। इस तरह से पाउडर बना लेंगे हम। फिर हम अदरक को भी ग्रेट कर लेंगे। आप इसे ग्रेट करके जूस बना सकते हैं। हमने इसी तरह उसको ग्रेट किया है और उसका जूस बना लिया है, थोड़ा सा पानी ऐड करके। फिर हम एक गैस की फ्लेम ऑन करेंगे। एक भगोने में हम ऐड करेंगे गुड़ और आधी कटोरी से भी कम पानी ऐड करेंगे। उसमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है, गुड़ पिघलकर ज़्यादा हो जाता है। देखिए, ये सच में बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है। मैं खुद अपने बच्चों को खिलाती हूँ। आप ज़रूर ट्राई करके देखें एक बार। आपको कभी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। गुड़ को अच्छे से पिघलने देंगे। जब पूरी तरह से गुड़ मेल्ट हो जाए, पिघल जाए, फिर हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर। जो हमने पाउडर बना रखे हैं वो एक एक करके इसमें ऐड करेंगे। देखिए इस तरह से जब गुड़ अच्छे से पिघल जाए तो हम इसमें डालेंगे, ऐड करेंगे इलायची पाउडर, काली मिर्च पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे इसको। 5 मिनट पकने देना है हमें, अच्छे से पकने देना है जब तक ये गुड़ गाढ़ा ना हो जाए। फिर हम इसमें ऐड करेंगे अदरक का जूस, अदरक का पानी। इसमें अदरक का जूस ऐड करेंगे तो इस तरह होगा वो। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसे अच्छे से कम 10 मिनट पकने देंगे, क्योंकि इसका जो पानी है पूरा कम होना चाहिए। ये जितना है उससे आधा जब हो जाए तब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखें इस तरह से घर में बनाना। बाहर की दवाएं जो बच्चे नहीं पीते, जो छोटे हैं, जो दवा पीने के लिए सताते हैं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। होममेड दवा है। देखिए इस तरह से ज़्यादा गाढ़ा मत होने दें, क्योंकि बच्चों को निगलने नहीं आता, पीने नहीं आता। इसकी क्वांटिटी इसी तरह रखें। फिर आप इसको किसी भी कंटेनर में या छोटे से डब्बे में निकाल कर रख सकते हैं। ये कभी ख़राब नहीं होगा, कम से कम 2 महीने तक चलेगा ये। और इसको फ्रिज के ऊपर ही रखना है, फ्रिज के अंदर नहीं रखना है। आप ऊपर ही रख सकते हैं इसको कहीं भी स्टोर करके। और कभी 3 टाइम बच्चों को आधा आधा चम्मच खिला सकते हैं। मैं खुद अपने बच्चों को यही दवा पिलाती हूँ। प्लीज़ आपको अगर ये दवा अच्छी लगे तो एक बार ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।